अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम एक गैस का स्टोव है, इसको ठीक करेंगे। इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये स्पार्किंग सही नहीं करता था, तो हमने आज एक सलूशन निकाला है। तो वो हम रिप्लेस करेंगे इसकी। ये देख सकते हैं आप कि ये इसका सेल का बॉक्स है। 1.5 वोल्ट का डबल ए का सेल होता है, जो बहुत एक्सपेंसिव भी मिलता है और बड़ी मुश्किल से मिलता है। तो हमने ये इसकी रिप्लेसमेंट के अंदर एक लिथियम सेल लगाएंगे, जो आसानी से मिल भी जाता है और उसको हम रिप्लेस भी कर सकते हैं। तो ये हमने इसको रिप्लेस करना है। तो ये हमने इसको पूरा खोल लिया है और हम आपको इंटरनली खोल के भी दिखाते हैं कि इसकी वायरिंग कैसे की जाती है और क्या है। तो पहले हमने इसको सारा साफ़ कर लिया है। ये थोड़ा मुश्किल से खुला था क्योंकि जंग लगा हुआ था इस पर। तो ये सारी क्लीन होने के बाद हमने इसके अंदर सेल लगाया, क्योंकि जब इसको आप खोलते हैं तो क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा क्रूजन होता है इसके अंदर। ये हमने क्लीन कर लिया है, तो उसको हमने खोल लिया है। तो आपको दिखा रहे हैं इसकी वायरिंग वगैरह कैसे की हुई है। ये देख सकते हैं आप, ये इसका पॉजिटिव है जो ये स्विच के ज़रिए आता है, और ये बूस्टर लगा हुआ है जो तीनों इसके बर्नर पे जाते हैं। तो तीनों बर्नर तीनों से ऑपरेट होंगे। तो ये हम यहाँ 2 बॉक्स लगे होते हैं, ये बॉक्स हमने निकाल दिया है। और आपको मैं दिखाता हूँ कि कैसे मैंने इसकी बैटरी की सेटिंग की है, जो यहाँ पर फिट है। मेरे को आसानी से एक स्क्रू के साथ सेट हो गई है और ये बिल्कुल नॉर्मल तरीके से। और ये इसका बॉक्स था जिसमें ये सेल अक्सर बेशतर, और ये बहुत कम चलते हैं, इसकी लाइफ साइकिल कम होता है और ये चार्जेबल भी नहीं होता है। तो हमने एक चार्जेबल सेल लिथियम का सेल लगा दिया है, जो अमूमन 150 रुपये का मिल जाता है, और इसकी लाइफ साइकिल भी अच्छी खासी होती है। और इसका स्पार्क भी ज़्यादा हुआ क्योंकि इसके वोल्टेज ज़्यादा हैं। तो लगाना बहुत आसान है। तो अब ये देख सकते हैं, आपको दबा के दिखाता हूँ। ये देखें कितना अच्छा स्पार्क कर रहा है, और ये फौरी बर्नर को भी बंद करेगा। एक यहाँ काम करेगा और तीसरा ये वाला। तो अब ये देखें, ये भी बिल्कुल सही काम कर रहा है और बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहा है। तो आप भी इस तरह घर पे लगा सकते हैं, क्योंकि वो सेल अमूमन बहुत महंगे मिलते हैं और बहुत कम जगहों पर अवेलेबल होते हैं, और उसकी लाइफ साइकिल भी कम होती है। तो आपको उम्मीद है ये वीडियो पसंद आई होगी, क्योंकि हर घर में एक प्रॉब्लम होती है चूल्हे की। तो इसको आप खुद भी खोल के लगा सकते हैं, कोई इतना बड़ा इशू नहीं होता। सिंपल तरीका है, नेगेटिव पॉजिटिव को काट लें। और ये होल्डर भी साथ मिलता है इसके। तो होल्डर कोई 40 रुपये का होल्डर होता है और कोई 150 रुपये की एक नया सेल मिल जाएगा। तो ये टोटल 190 रुपये में आपका आसानी से काम हो जाएगा और काफ़ी हद तक चलेगा। क्योंकि आप एक लाइटर भी लेंगे तो वो भी 50-60 रुपये का मिलेगा, और वो भी जल्दी ख़त्म हो जाता है, और अच्छे वाला तो 200-250 रुपये का मिलता है। और इस तरह की स्पार्किंग भी नहीं मिलेगी। उम्मीद है वीडियो पसंद आई हो। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।